हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आपके लिए सर्दी खांसी के लिए बेहतरीन नुस्खे लेकर आई हूँ। ये नुस्खे 100% काम करते हैं और मेरे आजमाए हुए नुस्खे हैं। आप इन नुस्खों को ज़रूर आजमाएं। चलिए बिना किसी देरी के नुस्खे बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा पहला नुस्खा है। इसके लिए मैंने 7 काली मिर्च ली हैं, एक छोटा टुकड़ा गुड़ का लिया है। अगर आप बड़े हैं तो आप 7 काली मिर्च और एक छोटा टुकड़ा गुड़ का लीजिए, और अगर छोटा बच्चा है तो आप उसे 2 काली मिर्च और इससे छोटा टुकड़ा गुड़ का दे दीजिए। और अगर 10 साल से ऊपर है तो आप उसे 5 काली मिर्च और एक छोटा टुकड़ा गुड़ का दे दीजिए। इसे अच्छे से चबाकर खा लीजिए। पानी नहीं पीना है इसके ऊपर। इससे बहुत ही जल्दी सर्दी जुकाम ठीक होता है। अगर आपकी स्टार्टिंग है जुकाम की, सर्दी जुकाम की, आपको ऐसा लग रहा है कि गले में थोड़ा मुझे खराशी हो रही है, सिर दर्द हो रहा है, आप सबसे पहले यही यूज कीजिए। उसके बाद मैं आपको दूसरा नुस्खा बताती हूँ, वो आप यूज कर लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको थोड़े से भी सिम्टम सर्दी जुकाम के अगर आपको लगते हैं तो सबसे पहले आप ये ले लीजिए। उसके बाद मैं दूसरे नुस्खा बताऊँगी आपको। इसके लिए मैंने देखिए खाली कटोरी ली है। यहाँ पर 1 चम्मच में इसमें सौंठ पाउडर डालूंगी। देखिए ये स्पेशल सौंठ पाउडर मैंने लिया है। आप कोई भी ब्रांड का सौंठ पाउडर ले सकते हैं। इसको जिंजर पाउडर भी बोलते हैं। इसके बाद मैं 1 चम्मच पीपली पाउडर लूँगी। इसको गंठोरा पाउडर भी बोलते हैं। आधा चम्मच काली मिर्च लेंगे। चार 5 पत्ते मैंने तुलसी के लिए हैं। देखिए मैं इसे तोड़कर डाल दूंगी। आप चाहें तो इसे कूट कर भी डाल सकते हैं। देखिए क्रस्ट मैंने काली मिर्च डाली है इसमें, और तुलसी के पत्ते तोड़कर डाले हैं। अब मैं इसमें शहद डालूंगी। 2 बड़ा चम्मच मैं शहद इसमें डाल रही हूँ। इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। देखिए हमारा दूसरा नुस्खा बनकर तैयार है। मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि इसमें मैंने 5 चीज़ें ली हैं। 1 चम्मच सौंठ पाउडर जिसे जिंजर पाउडर भी बोलते हैं, 1 चम्मच पीपली पाउडर जिसे गंठोरा पाउडर भी बोलते हैं, और 2 चम्मच शहद, 5 तुलसी के पत्ते, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है मैंने इसमें। आप इसे दिन में 2 बार लीजिए। अगर आप बड़े हैं तो आप 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम को। अगर आप 10 साल से कम के हैं तो 1/4 चम्मच, और अगर आप 10 साल से बड़े हैं तो आप इसको आधा चम्मच लीजिए। ये नुस्खा बहुत ही कारगर है, 100% ये काम करता है। आप इसे ज़रूर आजमाएं। जब पहला नुस्खा मैंने बताया, सबसे पहले आप काली मिर्च गुड़ लीजिए, उसके बाद आप 2 बार दिन में ये लीजिए। अब मैं आपको तीसरा नुस्खा बताने जा रही हूँ। तीसरे नुस्खे के लिए मैंने यहाँ 1 गिलास दूध लिया है। इसको गरम करेंगे, गैस चालू करेंगे। मैंने दूध को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब मैं इसमें 1 चम्मच मिश्री डालूंगी। देखिए आपके पास अगर मिश्री नहीं है तो आप शक्कर का यूज कर सकती हैं। मिश्री हेल्दी होती है, इसलिए मैं मिश्री डाल रही हूँ। कोशिश करें कि आप मिश्री ही डालें। अब मैं इसको एक उबाल आने तक पकाऊंगी दूध को। दूध हमारा उबलने लगा है। देखिए गैस को हम बंद करेंगे। यहाँ मैंने 1 खाली गिलास लिया है। उसमें मैं 1/4 चम्मच हल्दी डालूंगी। दूध डालेंगे हम इसमें, थोड़ा दूध डालेंगे। इसको हम दूध को हम फेंट लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। 2-3 बार आप इस तरह से कर लीजिए। 2-3 बार मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है।
हम इसमें कच्ची हल्दी डालेंगे। दूध उबालते समय हल्दी नहीं डालेंगे, आप बाद में हल्दी डालें। हमारा तीसरा नुस्खा बनकर तैयार है। आप इसे दिन में एक बार लीजिए। देखिए हमारे तीनों नुस्खे बनकर तैयार हैं। आप सबसे पहले तो आपको गुड़ और काली मिर्च लेना है। अगर आपको लगता है कि आपको सर्दी जुकाम जैसा लग रहा है, दिन में आप एक बार दूध ले लीजिए। 2 बार आप ये जिंजर का और जो शहद मिलाकर मैंने मिश्रण तैयार किया है, आप ये ले सकती हैं। और एक बार दिन में आप काढ़ा ज़रूर लीजिए। रात को आप काढ़ा पी के सोइए, जिससे सर्दी जुकाम बहुत ही जल्दी सही हो जाएगा। देखिए आप ये तीनों चीज़ें कीजिए, उसके बाद आप रात को काढ़ा ले लीजिए एक बार। काढ़े की रेसिपी आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा काढ़ा होता है, हेल्दी होता है, फ़ायदेमंद होता है, इसलिए आप उसे एक बार ज़रूर लें। रात में आप सोने के पहले आप काढ़ा पीकर सोइए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। कमेंट करके मुझे बताएं कि मेरा ये नुस्खा आपको कैसा लगा। बाय बाय।